गर्मियों की दोपहर थी। बंदर पेड़ पर बैठा आम खा रहा था। तभी तोता उड़ता हुआ आया और बोला, क्या मुझे भी एक आम मिलेगा? बंदर ने मुंह बनाते हुए कहा, मैंने ये खुद तोड़े हैं, नहीं दूंगा। तोता चुपचाप उड़ गया। लेकिन अगले दिन जब बंदर फिसलकर गिर गया, तोता तुरंत आया और उसकी मदद की। बंदर ने शर्मिंदा होकर कहा, तुमने फिर भी मेरी मदद की। तोता मुस्कुराया, दोस्ती में स्वार्थ नहीं होता। बंदर ने फिर एक आम तोड़ा और तोते को दिया।